क्या बांग्लादेश अब चीन के साथ मिलकर भारत के लिए नई मुश्किल खड़ी करने वाला है? बात यह है कि बांग्लादेश चीन से J-10CE फाइटर जेट्स खरीदने की तैयारी कर रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक करीब 20 लड़ाकू विमान खरीदने का प्रस्ताव है और पूरी डील की कीमत करीब 2.3 अरब डॉलर बताई जा रही है। अब सवाल यह है कि बांग्लादेश को इन विमानों की जरूरत क्यों पड़ी? दरअसल बांग्लादेश अपनी पुरानी एयरफोर्स को आधुनिक बनाना चाहता है, लेकिन इस पूरे मामले में चीन का बढ़ता सैन्य प्रभाव भी नजर आ रहा है। और खास बात यह है कि 2025 के भारत पाकिस्तान संघर्ष में J-10 को लेकर पाकिस्तान के दावों के बाद बांग्लादेश की इस विमान में दिलचस्पी काफी ज्यादा बढ़ गई है। हालांकि एक बात साफ है, अभी इसे भारत के खिलाफ सीधा कदम कहना जल्दबाजी होगी। लेकिन सवाल तो बनता है, क्या बांग्लादेश का चीन से J-10 खरीदना भारत के लिए चिंता की बात है? कमेंट में यस या नो जरूर लिखिए।